हेलो दोस्तों, नमस्कार। देखिए, हम लोग का अब सामान आ गया है बिल्डिंग वाला। अब बिल्डिंग चालू करेंगे हम लोग, और ऐसे ही आप लोग ब्लॉग में बने रहिए। देखिए, यही गाड़ी है हमारी, इसी से हम लोग आते हैं। और ये पोपलाइन है, गड्ढा खोदता है। और और ये देखिए, ये चलाने वाले गाड़ी को ड्राइवर हैं, बहुत अच्छा लगता है, बहुत मस्त आदमी है। और आज हम लोग इसी पाइपलाइन का वेल्डिंग करेंगे दोस्तों। तो मैं आशा करता हूँ कि आप लोग मस्त व्यस्त होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। धन्यवाद आप लोगों को।